बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज इतवार 8 सितंबर और आने वाले 24 से 48 और 72 घंटों के दौरान कराची भर का मौसम कैसा रहेगा। मौसम की हर अपडेट से बाखबर रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दें। बहुत शुक्रिया। आज कराची का मौसम गर्म और मरतूब रहेगा। अगले 24 घंटों में शहर में मौसम मतलजूज़ अबरालूद रहेगा और हल्की सी दरमियानी बारिश का इम्कान है। ख़ास तौर पर मुज़ाफ़िर इलाकों में आज की दर्जा हरारत 32 सेंटीग्रेड से 34 सेंटीग्रेड तक रहने की तवक्को है, जबकि हवा की रफ्तार 5 से 20 किलोमीटर फ़ी घंटा होगी। अगले 48 से 72 घंटों के दौरान कराची में मौसमी हालात तकरीबन यही रहेगी, ताहम हल्की बारिश और तेज़ हवाएँ चलने का इम्कान बरकरार रहेगा। मज़ीद बारिशें शहर में सितंबर के अव्वल में मुतवक्किल है, जो मानसून हवाओं के ज़ेर असर आएंगी। शहरियों को मशवरा दिया गया है कि वो एहतियाती तदाबीर अख्तियार करें, जिसके धूप से बचाव के लिए सर ढाँपें और गैर ज़रूरी तौर पर बाहर ना निकलें, ख़ास तौर पर दिन गर्म तरीन औकात में। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और वेदर लवर्स अपने इलाके का मौसम जानने के लिए शहर का नाम कमेंट करें। अल्लाह हाफिज़।